हेलो फ्रेंड्स, दिस इज रवि कश्यप एंड यू आर वाचिंग ट्रेन योर ब्रेन। तो आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे अर्ली डेवलपमेंट ऑफ हाईवे प्लानिंग इन इंडिया। इसके पहले लेक्चर 1 में मैं ऑलरेडी हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ रोड्स के ऊपर वीडियो बना चुका हूँ। इसमें मैंने रोमन, ट्रेसागार्ड, मेटकाफ, टेलफोर्ड, मैकडम के बारे में बताया, काफ़ी डिटेल में बताया। तो अगर आपने वीडियो नहीं देखी तो इसे देख लेना, वो आपका लेक्चर 1 है और ये होगा लेक्चर 2। तो आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे जयकर कमेटी और इंडियन रोड कांग्रेस के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट द वीडियो। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर भी नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जयकर कमेटी की। देखिए क्या होता है कि 1853 के टाइम पे जब रेल ट्रांसपोर्ट स्टार्ट हुआ था, आपको पता होना चाहिए कि पहली बार रेल ट्रांसपोर्ट कहाँ पे स्टार्ट हुआ था और कब हुआ था। तो रेल ट्रांसपोर्ट स्टार्ट हुआ था 1853 में मुंबई से ठाणे के बीच में। मुंबई से ठाणे के बीच में टोटल डिस्टेंस वो थी 34 किलोमीटर। 34 किलोमीटर की डिस्टेंस कवर की थी रेल ट्रांसपोर्ट ने। अब देखिए क्या होता है कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद में जो मोटर कार्स थी वो काफ़ी ज़्यादा सड़कों पे चलने लगी थी। लेकिन इससे क्या होता, लेकिन अभी क्या था कि जो मेजर सिटीज़ थी, मेजर सिटी से दूसरी मेजर सिटी पे जाने के लिए केवल ट्रेन का यूज होता था, रेल का यूज होता था, क्योंकि हमें सामान अपना गुड्स है उसको ट्रांसफ़र करना होता था। लेकिन मेजर सिटी से अगर हमें माइनर सिटी में जाना है तो वहाँ पे हमें रोड को यूज करना पड़ेगा। तो ऐसे केस में क्या था कि जब रोड को यूज करना है बट रोड की कंडीशन उस टाइम पे काफ़ी वर्स्ट थी, बहुत ही ख़राब थी। तो उन कंडीशन को अच्छा करने के लिए, उसको और एक्स्ट्रा डेवलप करने के लिए एक कमेटी बनाई गई जिसका नाम था जयकर कमेटी। अब इसका नाम जयकर कमेटी क्यों पड़ा? क्योंकि इसके जो हेड थे वो थे मिस्टर एम.आर. जयकर। मिस्टर एम.आर. जयकर इनके हेड थे, इसीलिए इस कमेटी को नाम दिया गया जयकर कमेटी। अब इसका जो इस्टेब्लिशमेंट था वो हुआ था 1927 में। यहाँ पे केवल एक ही बात याद करने वाली, वो ये है कि इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1927 में। इसके अलावा और कुछ याद करने की बात ज़रूरत नहीं है, क्योंकि तो एग्जाम में सिर्फ ये पूछते हैं कि जो जयकर कमेटी थी वो कब बनी थी, उसकी ईयर क्या थी, तो वो थी 1927। इसके बाद में देखेंगे हम कि रिकमेंडेशंस ऑफ द जयकर कमेटी, कि जयकर कमेटी में हमें क्या क्या बताया गया था। तो इस कमेटी में बताया गया कि अगर हमें रोड को कॉन्टीन्यूसली डेवलप करना है, उसको आगे तक बढ़ाना है, तो उस पर कुछ एक्स्ट्रा चार्जेस लगाने पड़ेंगे। चार्जेस मतलब जो भी लोग उस पर मूवमेंट करेंगे उन पे पैसे वसूले जाएंगे, और जो भी पैसे हमें मिलेंगे उसको उसी रोड पे आगे अप्लाई किया जाएगा उसके डेवलपमेंट के लिए। तो इस सब को हमें रखना पड़ेगा अपने नेशनल इंटरेस्ट में, अपने राष्ट्र के हित में ये चीज़ें जाएंगी, ठीक है। अब दूसरी बात थी कि ये जो टैक्स लगा था, इसके अलावा एक्स्ट्रा टैक्स और लगेगा। वो किस पे लगेगा? बाइक्स पे, जो कार्स हैं उन पे टैक्स लगेगा, एडिशनल चार्ज लगेगा। इसके अलावा जो भी ड्यूटी लगती है, मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह सामान लेके जा रहे हैं तो उस पर एक्स्ट्रा चार्ज लगता है, और जो आपकी लाइसेंस होगी, लाइसेंस की फ़ीस लगेगी। इस तरह के चार्जेस लगेंगे। तो इन सब पैसों को एक जगह पर रखने के लिए कौन इसको कलेक्ट करेगा, कहाँ पे ये चीज़ जाएगी, उसके लिए एक अलग से बॉडी बनी है जिसका नाम था सेंट्रल रोड फंड, CRF। तो इसका गठन हुआ था 1929 में। इसका जो इस्टेब्लिशमेंट था 1929 में हुआ था। यहाँ पे याद रखने वाली बात है कि CRF का जो इस्टेब्लिशमेंट था वो था 1929 में, ठीक है। अब तीसरी बात आती है कि अगर आपको लंबे समय तक रोड की प्लानिंग चाहिए, रोड का डेवलपमेंट चाहिए, तो हमें एक छोटे ने एक लॉन्ग टर्म के लिए हमें डेवलपमेंट करना पड़ेगा। अब लॉन्ग टर्म कितना होना चाहिए? वो था 20 ईयर्स का। तो आपने देखा होगा 20 ईयर प्लान के बारे में सुना भी होगा, जिसमें आपके आते हैं नागपुर प्लान, बॉम्बे प्लान और लखनऊ प्लान। तो इस तरह के 3 प्लान थे। अभी इन प्लान के बारे में अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे, बट आज केवल हम जयकर कमेटी और IRC के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर इसके बाद में एक अगला पॉइंट आता है कि एक हमें पीरियोडिक कॉन्फ्रेंस करनी पड़ेगी। डिस्कशन होंगे किस पे? रोड के कंस्ट्रक्शन के बारे में पीरियोडिक कॉन्फ्रेंस और डिस्कशन होंगे। तो इसके लिए एक सेमी ऑफिशियल टेक्निकल बॉडी बनाएगी जिसका नाम था इंडियन रोड कांग्रेस, IRC, जिसका नाम है IRC। इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1934 में। यहाँ पे कुछ जो इंजीनियर्स वगैरह होंगे, हाई अथॉरिटी के लोग होंगे, वो यहाँ पे बैठेंगे और डिस्कशन करेंगे कि रोड का डेवलपमेंट कैसे होना चाहिए, कौन सी टेक्निक यूज होनी चाहिए, ताकि हम लंबे समय तक रोड को अच्छा बनाए रखें। तो IRC का जो इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1934। तो यहाँ पे 2 चीज़ें याद रखनी है। पहली, CRF का बना था 1929 में, IRC का बना 1934 में। अब इसके बाद 5वीं चीज़ आती है, वो ये आती है कि एक रिसर्च इंस्टीट्यूट बना है जहाँ पे इस रोड्स के ऊपर रिसर्च होगी और अलग अलग टेक्निक्स बनाई जाएंगी। वो थी CRRI, सेंट्रल रोड रिसर्च इंस्टीट्यूट, CRRI। तो इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था 1950 में। तो यहाँ पे ये भी याद रखना है कि CRRI का इस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1950 में। अब इसके बाद देखेंगे इंडियन रोड कांग्रेस, IRC के बारे में। तो IRC का जो मेन एम था वो यही था कि जो भी रोड प्लानिंग, रोड डेवलपमेंट है, उसके पीछे जो भी साइंस यूज होगी, जो भी प्रैक्टिस यूज होगी, उसको हमें प्रमोट करना है, आगे बढ़ाना है। इसके अलावा दूसरी बात थी कि जो भी रोड कंस्ट्रक्शन में जो भी लोग इन्वॉल्व हैं, जो भी पर्सन इन्वॉल्व हैं, अगर
उनके माइंड में कोई नया आइडिया आता है, सपोज कोई पर्सन है, कोई इंजीनियर है, तो उसके मन में आता है कि हमें इस रोड पे यहाँ पे कुछ इम्प्रूवमेंट करनी चाहिए, तो वो अपनी बात को कहाँ पे लेके जाएगा, किसे बताएगा? तो उसके लिए एक फॉरम बनाएगी, कि जहाँ पे आप अपने एक्सप्रेशन, अपने आइडियाज़ ला के बता सकते हैं लोगों को। जो भी हायर अथॉरिटीज़ पे लोग होंगे उनको बताइए कि यहाँ पे इम्प्रूवमेंट हो सकता है और इसको यहाँ पे करिए, तो यहाँ से क्या होगा, रोड का अच्छा डेवलपमेंट होगा। ठीक है, इसके अलावा प्रमोट करने का स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशंस और प्रैक्टिस को, जो भी स्टैंडर्ड स्पेसिफिकेशन हम पढ़ते हैं आईआरसी के अंदर, वो चीज़ें यहाँ पे बताएंगे कि इनको हमें प्रमोट करना है अपने रोड कंस्ट्रक्शन में। इसके अलावा एजुकेशन, एक्सपेरिमेंट और रिसर्च, जो भी रोड से कनेक्टेड हैं, उन सबको एडवाइज किया गया कि ये सारी चीज़ें आपको बतानी है यहाँ पे, इन पे आपको ध्यान देना है। ठीक है, इसके अलावा जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट बात थी वो थी पीरियोडिक मीटिंग की, कि आपको लगातार मीटिंग्स करनी होंगी और टेक्निकल डिस्कशंस होंगे, क्वेश्चंस होंगे इसके रिगार्डिंग कि यहाँ पे रोड का इम्प्रूवमेंट किस तरह से हो सकता है, कौन सी नई यहाँ पे साइंटिफिक टेक्निक्स लगाई जाएँ ताकि रोड का जो डेवलपमेंट है ज़्यादा हो। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि पीरियोडिक मीटिंग्स होनी चाहिए। इसके अलावा यहाँ पे सजेशंस दिए जाएंगे कि मेथड्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, प्लानिंग, डिजाइन, ऑपरेशन और मेंटेनेंस ऑफ रोड्स को लेके, कि एक प्रॉपर एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए जिसमें प्लानिंग होगी, डिजाइनिंग होगी, ऑपरेशन होंगे और प्रॉपर मेंटेनेंस होगा रोड का। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। यहाँ पे हमने जाना है कि जयकर कमेटी क्या थी, आईआरसी क्या थी। इसके अलावा पार्ट में जो भी रोड की हिस्ट्री है उसे भी जाकर देख लेना। इसके अलावा एक मेरी लेक्चर सीरीज चल रही है जिसमें मैं एसएससी ये 2020 के लिए क्वेश्चंस कराता हूँ, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं और डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी देता हूँ। तो अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो उन्हें जाकर देख लेना, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एक प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।